अगर दोस्तों आपके मुबाइल से आपकी फोटो डिलिट हो गई है और उसे आप वापस रिकवरी करना चाहते हो तो ये व्यूडियो आपके लिए है क्योंकि दोस्तों आपके इस व्यूडियो में आप सभी के लिए बहुत ही कमाल की और दमाकेदार एप्लिकेशन का रिवू लेके हैं उद्धो एप्लिकेशन आपको कापी ज़्यदा पसंद आने वाली है इस एप्लिकेशन की मदद से आप डिलिट हुई फोटो को आप बहुत ही असनी से आप वापस रिकवरी कर सकते हो कई बार आप से गलती से फोटो डिलिट हो जाती है और वो फोटो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होती है आप उसे वापस recovery करना चाहते हो बढ़ आप recovery नहीं कर पाते हो आज के इस वीडियो में इसी के बारे में आपको बताऊंगा अगर दोस्तों आप भी जानना चाहते हो इस application के बारे में कैसे यूज करते हैं और कहां से डाउनलोड करते हैं तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर अंतक देखना होगा दोस्तों मेरा नाम महेंदर आप देख रहे हो टेक महेंदर यूटूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागता है चलो दोस्तों बिना बखवाद के वीडियो को शुरू करते हैं ये दोश्ट अप्लीकेशन में ने öld कर लिया, डिलेट हुई फोटो को वापस R 예 perseverance करने के लिए यहाँ पर लिखा और सर्ज दा इमेज इस पर क्लिक कर लिजिए, यहाँ पर देख ली दोश्टो बहुत सरी डिलेट हुई फोटो यहाँ पर आचुकी है दोस्तों यहां से आप कितने मेने के आप फोटो वापस रिकावरी करना चाहते हो यहां से आप सेट अप कर सकते हो यहां से आप 1 मन्त यहां से आप एक साथ सेट अप कर लिजी यहां से आप एक साल फुरानी फोटो भी आप वापस रिकावरी कर सकते हो दोस्तों मैं सभी पर रहने जेता हूँ Done पर मैंने क्लिक कर लिया है यहाँ से दोस्तों यहाँ पर लिखाओ Display All Image Quality यहाँ से आप Qualities वाइज आप वापस फोटो रिकावरी कर सकते हो यहाँ से Low, Medium, High, Super यहाँ से आप कर सकते हो मैं दोस्तों सभी पर रहने देता हूं done पर मेंने क्लिक कर लिया है यहां से दोस्ता बहुत ही अस्तनी से आप अपनी photo को आप वापस recovery कर सकते हो यहां से आप देख सकते हो कौन सी folder में आपकी photo यहां से आप folder पर क्लिक करके यहां से आप photo को आप वापस recovery कर सकते हो Google Play Store में आपको टाइप कुना रिश्टोर इमेज लिक्टे आपको टाइप कर दिया दोस्ते एप्रिकेशन आतकी इसका आप लोगो देख लिजे इसका मैंने पहले डाउलोड कर लिए था डाउलोड दिने के बाद में आसा इप इसे ओपन कर लिजे आसा करता हूँ दोस्ते मे प्रकार के वीडियो देखना चैनल को सब्सक्राइब करने ना बूले